एक दिन चूहा ने बिल्ली से कहा, दोस्त, मुझे एक अजीब सा सपना आया। मैंने सपने में देखा कि हम दोनों लोग मिलकर दुनिया को चला दिया। बिल्ली बहुत हंसी। क्या हम दोनों दुनिया को चलाएंगे? हम तो अपने खाने के पीछे भागते रहते हैं। चूहा ने कहा, हाँ, पर यह सपना बड़ा मजेदार था। बिल्ली ने हंसते हुए कहा, ठीक है, चलो फिर हम अपने खाने के पीछे ही भागते रहेंगे, लेकिन अगर कभी दुनिया को चलाने की बात हो तो मुझे जरूर बताना। चूहा और बिल्ली ने हंसी में लिपटकर अपने दोस्ताना रिश्ते का मजा उठाया। कहानी की सीख है, हमें कभी कभी हंसी मजाक भी कर लेना चाहिए, जैसे चूहा और बिल्ली ने किया, और कभी हंस भी लिया। करो आप लोग हंसते ही नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करो।